अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वर्ल्ड ऑफ एंटरटेनमेंट। तो आज हम आपको दिखाते हैं गंदम के बारे में। गंदम का पता है सीज़न है, तो गंदम कैसे काटी जाती है। एक तो मशीन का तरीका है, साथ दूसरा एक हाथों वाला तरीका है। तो चलते हैं। ये देखें, काफ़ी हद तक कट चुकी है और अभी बहुत ज़्यादा रह गई। अभी ये 1% भी नहीं कटी। तो मतलब आसपास सारे आहिस्ता आहिस्ता लोग स्टार्ट हो गए हैं, क्योंकि सीज़न यही है और माह रमज़ान भी है। तो यही है कि अब शुरू हुआ है सीज़न, सारे कटाई शुरू हुई है। आपको कटाई भी दिखाएंगे, हाथों की भी और मशीन वाली भी। तो साथ दूसरा एक और है, वो घाई होती है वो कैसे होती है, मतलब थ्रेशर लगती है साथ। और आजकल हार्वेस्टर सिस्टम आए हुए हैं, काफ़ी आए हुए हैं, वो भी आपको दिखाएंगे। तो चलते हैं, आपको दिखाते हैं आज कटाई कैसे की जाती है। ये मशीन के थ्रू कटाई हो रही है, आपको दिखा रहे हैं।